ये हाल हो जाता है जी बाइक का जब आप महीने 2 से ज़्यादा बाइक को सर्विस ना करवाएं। तो ये देखें जी हालत, ये चैन कवर की हालत देखें, उसके बाद ये नीचे स्टैंड इसकी हालत देखेंगे, उसके बाद ये देखें आगे टायर की हालत। अब ये देखें लाइट की हालत ऊपर से, ये मीटर, उसके बाद ब्रेक, ये नीचे ये इंजन, ये क्लच की हालत देखें ज़रा, ये क्या हुई है, पूरा बाइक ही गंदा हुआ है। अच्छा जी अब ये हालत देखें जी, इधर ये भी गंदा है। उसके बाद पिछली ब्रेक, पिछला रिम, टायर और चार कवर की अंदर की हालत देखें। उसके बाद मोटर गार्ड के अंदर वाली हालत ये आपके सामने। तो इसलिए सोचे आज इसको वॉश ही करा दिया जाए। वैसे भी आज छुट्टी का दिन है। ये लॉक वाली जगह देखें जी क्या हालत हुई है, लॉक वाली जगह की सब गंदा हुआ है। तो सर्विस तो बनता है फिर। उसके बाद ये चौक, पेट्रोल वाली पाइप की लाइन, ये हेलो जी तक लो, चलो जी छली वाला भी आ गया जी, खानी छली, इसका तो वॉश होना बनता है। तो चलते हैं जी आज वॉश के लिए। इसके अलावा ये देखें टैंकी की भी हालत नासाज ही है। ये जी मीटर भी सारा गंदा, इसलिए आज तो वॉश बनता है। ये बहुत ही ज़्यादा गंदा है। जब भी कहीं निकलने वाले हों सबसे पहले कि चेक करें पेट्रोल, क्योंकि पेट्रोल चेक करना बहुत ज़रूरी होता है। कैमरे में सही नहीं नज़र आ रहा, पर मुझे नज़र आ रहा है कि है पेट्रोल। अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद है सब लोग खैरियत होंगे। मैं भी अल्लाह का करम है बिल्कुल जानदार, शानदार और ज़बरदस्त हूँ। तो जैसा कि आज का जो रूटीन है वो यही है कि बाइक को सर्विस करवाना है, क्योंकि इसकी हालत जो है वो बहुत ही क्या कहते हैं ख़राब हुई है, जमी हुई है, मतलब बाइक चलाने के काबिल भी नहीं है। तो इसलिए इसकी सफाई बहुत ज़रूरी है। तो आप चलते हैं सर्विस स्टेशन। और ये जी हम इधर पहुँच गए हैं सर्विस स्टेशन पे। ये जी पहुंच गए हम इधर। अब इसको कराएंगे वॉश और फिर दिखाते हैं इसकी पहले की हालत क्या थी और अब की क्या हालत है। यहाँ पे शोर थोड़ा ज़्यादा होगा। ये अभी खान स्टार्ट करने लगा है जी हमारे मोटरसाइकिल का काम, मतलब कि सफाई वगैरह ये शुरू होगा जी। अब पता चलेगा मोटरसाइकिल का क्या शक्ल निकलती है इसकी। इसके बाद है ये जी खान उधर ही पानी सही तरह से मारा जहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑयल जमा हुआ था, क्योंकि बाइक की हालत ही कुछ और थी। अभी जी सिर्फ पानी यहाँ पे मारा है तो काम बहुत ज़बरदस्त हो गया। अभी जब बाकी शैम्पू वगैरह और सरफ वगैरह लगाएगा तो बाइक की और शक्ल निकलेगी। लारी चमकती ना पानी क्या लगाया, शैम्पू लगाया, सरफ है इसमें, हैं शैम्पू है, ठीक है जी। शैम्पू से मेरे ख्याल से ज़्यादा चमकता है। भाई साहब जिस तरह खान सफाई कर रहा है ऐसा लगता है सही चमकाएगा इसको, क्योंकि सही तरह से इसको ना रगड़ रहा है। मोटरसाइकिल था भी गंदा बहुत ज़्यादा, उसमें क्या रगड़ो ज़्यादा करके जितना सफाई होती है सफाई हो इसकी। जी मैंने खान से अभी पूछा है कि डीज़ल मरवाना चाहिए कि नहीं, कहते हैं जी डीज़ल अच्छी चीज़ है, आवाज़ वगैरह नहीं आती और ठीक रहता है, जंग वगैरह नहीं लगता। लो जी जंग भी नहीं लगता। ये जी पानी लगना शुरू हो गया जी।
जी तो पहले जो था चैन कवर का हाल वो देख लें, रब का देख लें, काफ़ी फ़र्क है। मैंने कुछ सही नहीं किया, अभी भी पानी है थोड़ा बहुत, पर ये है कि पहले से गुजारा है। यहाँ पर भी पानी उसने सही तरह से ना खुश्क नहीं किया। अगले व्हील की बात करें तो अगला व्हील भी ये देखें सही तरह से सफाई नहीं की, पर ये है कि बाइक पहले हाथ से बेहतर हो गया है बहुत ज़्यादा। लॉक वाली जगह बिल्कुल साफ, ऊपर से मीटर, लाइट वगैरह। ये भी सर्विस स्टेशन से मैं बाहर आ गया क्योंकि वहाँ पे रश बहुत ज़्यादा था, तो मैंने कहा बाहर जाकर थोड़ी सी ना ये वीडियो बना दूँ। यहाँ पे भी उसने सही खुश्क नहीं किया, ये देखें रहता पानी यहाँ पे। चले नेक्स्ट टाइम इसके पास नहीं आएंगे, किसी और के पास जाएंगे। सिलेंसर वगैरह बिल्कुल ज़बरदस्त, व्हील पिछला बिल्कुल साफ़ हो गया है, मिट्टी धूल जो भी था वो ख़त्म हो गया। मतलब पहले से तो काफ़ी बेहतर हो गया मोटरसाइकिल, देखने के तो काबिल हो गया ना। पहले तो ये भी नहीं था, जो भी देख रहा था कहता था क्या हाल बनाया वो मोटरसाइकिल का। ये देखें बिल्कुल ज़बरदस्त। ये नज़र आ रहा है नीचे, ये मिट्टी अभी भी है, ये सही तरह से उसने सफाई नहीं की। मतलब ये कि नेक्स्ट टाइम इसके पास नहीं आना। और हाँ जी, चैन कवर अंदर वाली साइड से साफ हो गया पहले से। मतलब ये है कि बाइक बहुत ज़्यादा बेहतर हो गया, देखने के तो काबिल हो गया ना। मेरे यहाँ पे भी मिट्टी है थोड़ी बहुत, बैठने के काबिल हो गया, चलाने के काबिल हो गया। चलें जी, शुक्र है मोटरसाइकिल पहले से साफ तो हो गया, वरना मोटरसाइकिल की हालत जो थी वो बहुत ही यार, ये पानी सही खुश्क नहीं किया, ज़बरदस्त हो गया जी। तो मैं घर पहुंच गया हूँ, तो रास्ते में ही था तो अज़ान शुरू होगी, फिर नमाज़ वगैरह पढ़ी। नमाज़ पढ़ के अभी आया हूँ घर पे, तो मैंने कहा चलें अल्लाह हाफ़िज़ ही कर देते हैं आपको। इंशाअल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में मिलेंगे आपको। अल्लाह हाफ़िज़।